से बात की तो फिर अब मैं तो 181 ये क्लीन तीसरे और अंतिम प्रयास में 160 केजी वजन उठाएंगे हरियाणा के गुरमीत, जिन्होंने स्नैच में अपना रिकॉर्ड बनाया है। 137 केजी वजन उठा करके 160 केजी क्लीन एंड जर्क कर रहे हैं और ये क्लीन हुआ। तो और निर्णायकों ने गुड लिफ्ट दिया और इस तरह और ये न्यू रिकॉर्ड न्यूट्रल स्नैच और जर्क मिला करके और मैं तेरी पूरी हेल्प करूंगा। थैंक यू सर। और हम आपको एडजस्टमेंट दिखाना चाहते हैं। Face down. Breathe out. Breathe out. Breathe out. Breathe out. Yes. Side turn करेंगे। Okay. Easy. This one. Side turn. ये था दर्द सर, इसमें दर्द सबसे ज्यादा। इधर है। Relax, छोड़ दे इसको। नीचे छोड़ो। निकला। ले लो। छोड़ो। हाथ से पीछे। उंगलियां मिला लो। आगे जाओ।